बेस्ट फ़नी साउंड इफ़ेक्ट फॉर गेमिंग वीडियोज़। दोस्तों आप इन साउंड इफ़ेक्ट्स का यूज गेमिंग वीडियोज़ में कर सकते हो। यदि दोस्तों आप भी अपने यूट्यूब चैनल पर शॉर्ट्स वीडियो या फिर लॉन्ग वीडियो बनाते हो, गेमिंग वीडियोज़ बनाते हो, तो आप इनका यूज कर सकते हो अपनी वीडियोज़ में। ये सभी बेस्ट फनी साउंड इफ़ेक्ट और दोस्तों ये सभी नॉन कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट हैं, इनका यूज आप कर सकते हो, आपको कॉपीराइट भी नहीं आएगी। और दोस्तों इन्हें डाउनलोड करने के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, क्योंकि हमने उस चैनल में सभी जितने भी हमारे पास साउंड इफेक्ट हैं उनको अपलोड कर दिया है एंड हमने बैकग्राउंड म्यूजिक भी वहां पर अपलोड कर दिए हैं। no, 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 no. Enemy spotted. Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. रुको जरा सबर करो बेटे। हाँ बेटा मौज कर दी। हाँ मौज कर दी, वाह बेटे वाह। अरे वाह शेर, तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। तो दोस्तों इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और वहां पर आपको सभी साउंड इफेक्ट एंड बेस्ट बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को मिल जाएंगे। एंड दोस्तों जैसे ही हमें कोई नया साउंड इफेक्ट या बैकग्राउंड म्यूजिक मिलता है तो हम सबसे पहले टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर देते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।